اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے سامنے 2018 کا ایک گرافک کیلنڈر لے کر حاضر ہوا ہوں۔ جیسا کہ ناظرین آپ لوگوں کو سکرین پہ دکھایا جا رہا ہے، یہ ہے ایک کیلنڈر۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم لوگ اسی طرح کے کیلنڈر کو کورل ڈرا پر ڈرا کرنا سیکھیں گے۔ آج کی جو ویڈیو ہے یہ ایک ریکویسٹڈ ویڈیو ہے۔ ایک جو ہے میرا سبسکرائبر، اس نے مجھے کافی بار جو ہے میسج کیا تھا کہ سر آپ لوگ جو ہے ایک پرو کیلنڈر پر بھی جو ہے ویڈیو بنائیں، ٹوٹوریل بنائیں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے لیے 2018 کا ایک گرافک کیلنڈر لے کر حاضر ہوا ہوں۔ تو میری اس ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھتے رہیے، انشاءاللہ آج کی اس ویڈیو میں ہم لوگ کیلنڈر ہی ڈرا کرنا سیکھیں گے، وہ بھی کورل ڈرا 9 میں۔ تو اوکے ناظرین، تو چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ تو ناظرین اسٹارٹ کرنے سے سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو یہ بتا دوں کہ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل انس کمپیوٹر اینڈ گرافکس کو یوٹیوب کے اوپر سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی یوٹیوب پہ جائیں، اور یوٹیوب پہ جانے کے بعد آپ لوگ سرچ باکس میں ٹائپ کر سکتے ہیں ایزیلی انس کمپیوٹر اینڈ گرافکس، تو آپ لوگوں کو جو ہے وہاں پر ہمارا آفیشیل جو ہے یوٹیوب چینل ایزیلی مل جائے گا۔ تو اوکے ناظرین، یوٹیوب چینل کو سرچ کرنے کے بعد آپ لوگوں نے ہمارے چینل میں ان ہو جانا ہے۔ ان ہو جانے کے بعد یہاں پر آپ لوگوں نے ویڈیوز کے بٹن پر کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی ناظرین آپ لوگ یہاں ویڈیوز کے بٹن پر کلک کریں گے تو آپ لوگوں کے سامنے یہاں پہ ون آف دا موسٹ ویڈیوز ایسی جو کہ گرافک ڈیزائننگ کے حوالے سے ہوتی ہیں آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملیں گی۔ سو اوکے ناظرین، ہمارے چینل پہ آئیں۔ اگر آپ لوگوں کو ہمارے چینل کا کنٹینٹ پسند آئے، اگر آپ لوگوں کو ہمارے چینل کی کریٹیویٹی پسند آئے، تو آپ لوگ ایزیلی ہمارے یوٹیوب چینل کو ریڈ کلر کے بٹن پر کلک کر کے سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ ایک بات ناظرین میں آپ لوگوں کو یہاں بتا دوں، جیسا کہ آپ لوگ ہماری یوٹیوب کے تھم نیل میں دیکھ رہے ہیں، یہ جو ہے آپ لوگوں کے سامنے ساری سکرین، اس میں جو ہے یوٹیوب کا تھم نیل ہے۔ اس میں جو ہے آج کی اس ویڈیو میں میں جسٹ آپ لوگوں کو نیچے والے ایریے کی، یعنی کہ آل ٹو آل جو ہیں یہاں پہ ہمارے پاس جو 12 منتھس ہوتے ہیں، ان کی میں آپ لوگوں کو آج کی اس ویڈیو میں سیٹنگ کرنے سکھاؤں گا۔ اگر آپ لوگ یہاں کہتے ہیں کہ سر آپ لوگوں نے جو ہے 2018 لکھنا نہیں بتایا، تو اس کے لیے جو ہے میں نے پہلے والی جو ہے ویڈیو ڈال دی ہے، اس ویڈیو کو یعنی کہ میری جو ہے اس سے پہلے والی پریویس ویڈیو کو آپ لوگ دیکھ کر بالکل اسی طرح کا 3D 2018 گرافک کیلنڈر بنانا سیکھ سکتے ہیں، یعنی کہ ایک کیلنڈر کا ٹائٹل بنانا ایزیلی سیکھ سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کا لنک جو ہے میں نیچے ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں، وہاں سے جا کر آپ لوگ اس کو ایزیلی دیکھ سکتے ہیں اس ویڈیو کو۔ اور اس کے بعد جو ہے ناظرین یہاں پر میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ کورل ڈرا 9 میں جو ہے کیلنڈر بنانے کا آپشن نہیں ہوتا، نہ ہی کوئی اس میں پلگنز ہم لوگ انسٹال کر سکتے ہیں جو کہ ایک کیلنڈر کو کریٹ کرے۔ یہ جو سارے جیسا کہ آپ لوگ سکرین پہ دیکھ رہے ہیں، یہ سارے جو ہے CDR فارمیٹ میں میں نے ون بائی ون جو ہے بنا کے پہلے سے رکھے ہوئے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو اس کی CDR فارمیٹ چاہیے، CDR فائل چاہیے اس کیلنڈر کی، تو وہ بھی آپ لوگوں کو جو ہے نیچے ڈسکرپشن میں ایزیلی مل جائے گی۔ اس کو دیکھ کر جو ہے آپ لوگ اس کو CDR فائل کو کسی بھی طرح سے جو ہے ڈسٹربنس، موونگ وغیرہ جو ہے کسی بھی طرح کی چینجز وغیرہ اگر آپ لوگ اس میں کرنا چاہیں تو ایزیلی کر سکتے ہیں۔ تو چلیے ناظرین اسٹارٹ کرتے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو 2018 کے کیلنڈر کی میکنگ اور جو ہے سیٹنگ سکھا دیتا ہوں۔ تو چلیے ناظرین مزید آپ لوگوں کا ٹائم ویسٹ کیے بغیر یہاں جو ہے میں گرافک سافٹ ویئر اوپن کر لیتا ہوں۔ جیسا کہ یہ آپ لوگ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے سامنے بہت ہی پیارا سا جو ہے یہ ایک گرافک سافٹ ویئر ہے، کورل ڈرا 9۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو جو ہے ایک، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہی ہیں کہ ہم لوگ جو ہے آج کی اس ویڈیو میں ایک پرو کیلنڈر ڈرا کرنے جا رہے ہیں۔ جیسا کہ آپ لوگ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے سامنے 12 منتھ جو ہیں اویلیبل ہیں، جو کہ میں نے پہلے سے ڈرا کر کے رکھے ہوئے ہیں تاکہ ہمارا ٹائم ویسٹ نہ ہو۔ میں آپ لوگوں کو آلریڈی بتا چکا ہوں کہ ہم لوگ جو ہے کورل ڈرا 9 میں جو ہے کسی بھی قسم کا پلگنز انسٹال نہیں کر سکتے جو کہ ایک کیلنڈر کو کریٹ کرے۔ تو اسی وجہ سے جو ہے میں نے اس کو پہلے سے ہی ڈرا کر کے رکھ لیا، ون بائی ون پارٹ کو میں نے اس کے ڈرا کیا ہے، بالکل ٹریسا ہے۔ تو یہ جو بات کر رہا ہوں میں یہ بات کر رہا ہوں کورل ڈرا 9 کی۔ اگر آپ لوگ جو ہے ہائر جو ہے ورژن کورل ڈرا کے ان کی بات کرتے ہیں،
x6, x5, x7 में, तो उनमें जो है आप लोग इजीली मैक्रोस की प्रॉपर्टीज में जाके जो है कैलेंडर के ऑप्शन पर क्लिक करके, कैलेंडर विजिट के ऑप्शन पर आप लोग क्लिक करके इजीली जो है एक कैलेंडर ड्रॉप कर सकते हैं। तो चलिए नाज़रीन, बातें तो यहाँ पे होती रहेंगी, काफ़ी सारी बातें हैं जो कि आप लोगों से करने वाली हैं, लेकिन जो है यहाँ मैं आप लोगों का टाइम वेस्ट किए बगैर जो है ट्यूटोरियल को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो नाज़रीन मैं यहाँ पर जो है अपनी जो है सबसे पहले मैं यहाँ पर इंपोर्ट कर लेता हूँ अपने जो है कैलेंडर के टाइटल को, जो कि मैंने पहले से ही ड्रॉ करके रखा हुआ है। तो यहाँ पर जो है मैं उसको फाइंड कर लेता हूँ, वो मैंने कहाँ रखा हुआ है। तो सिंपली यहाँ से मैंने 2018 का जो है कैलेंडर का टाइटल पहले से ही मैंने यहाँ पे ड्रॉ करके रखा हुआ है, तो मैं जस्ट उसी को जो है यहाँ पर मैं इम्पोर्ट कर रहा हूँ। ये जो है नाज़रीन थोड़ी थोड़ी सी जो है बड़ी फाइल है, इस वजह से जो है टाइम ले रही है ओपन होने में, कुछ ही देर बाद ये हमारे सामने ओपन हो जाएगी। सो ओके नाज़रीन, यहाँ पर जो है 2018 जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि हमारे सामने आ गया है। इसमें से जो है एक को मैं डिलीट कर देता हूँ, ये हमारे सामने टू आ गए हैं पता नहीं किस तरह से, एक को मैं डिलीट कर देता हूँ यहाँ से, और एक को जो है मैं यहाँ पर अब यूज़ करूँगा अपनी वीडियो में। तो ओके नाज़रीन, वीडियो में बल्कि मैंने कह दिया मैं अपने जो है कैलेंडर में यूज़ करूँगा। सबसे पहले हमें जो है कैलेंडर का साइज़ लगाना होता है। कैलेंडर जो है काफ़ी सारे साइज़ के होते हैं, मैं जस्ट आप लोगों को जो है 5 इंचज़ बाय 9 इंचज़ का जो है एक कैलेंडर ड्रॉ करके दिखाऊँगा, बल्कि ज़्यादा हो गया, यहाँ से मैं इसको कर लेता हूँ 8 पर। सो फाइनली इसको अब मैं कर लेता हूँ पेज के सेंटर में। उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे करना क्या है, सिंपली हम लोगों ने यहाँ से जो है 2018 का जो है यहाँ से जो है आप लोग इसके कोने वगैरह गोल करना चाहें तो सिंपली कर सकते हैं, मैं जस्ट यहाँ पर जो है नहीं करना चाहता। सिंपली जो है सबसे पहले जैसा कि आप लोगों को जो है मैंने बताया कि नीचे जो है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उसमें मैंने ऑल टू ऑल जो है 2018 का जो है नेम, जो है कैलेंडर का नेम आप लोगों को ड्रॉ करना सिखाया है स्टेप बाय स्टेप। वहाँ पर जाकर आप लोग सीख सकते हैं कि हम लोगों ने किस तरह से ये ड्रॉ किया है। तो सिंपली मैं इसको यहाँ बड़ा करता हूँ, एक साइड से पकड़ के मैं इसे बड़ा कर लेता हूँ, यहाँ तक जो है मैं इसको बड़ा किया। बड़ा कर लेने के बाद मैंने इसको कर देना है पेज के सेंटर में। सो फाइनली फ्रेंड्स, उसके बाद जो है मैं इसको अपने डिज़ाइन में पावर क्लिप कर देता हूँ, यहाँ से मैंने इसको अनग्रुप किया, अनग्रुप कर लेने के बाद मैंने इसमें पावर क्लिप कर दी। अब पावर क्लिप में जाने के बाद जो है सबसे पहले मैं इसके बैकग्राउंड को चूज़ करूँगा, बैकग्राउंड को चूज़ करने के बाद मैंने इसको कन्वर्ट इनटू 4 कलर्स में कर दिया, यहाँ से मैंने इसको कन्वर्ट इनटू 4 कलर्स में किया। और उसके बाद जो है हमने इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ से ट्रांसपेरेंसी टूल पर चले जाना है, और जो है नीचे वाले पार्ट को हम लोगों ने इस तरह से ट्रांसपेरेंस कर देना है। ट्रांसपेरेंस करने के बाद भी आप लोगों ने जो है फाइल के साइज़ को रिड्यूस करने के लिए इसको कन्वर्ट इनटू 4 कलर्स में करना है। यहाँ से मैंने इसे कन्वर्ट टू बिटमैप किया। उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे करना क्या है, नीचे जो है मैंने पहले से ही जो है इंटरनेट पर से डाउनलोड करके रखी हुई है एक बैकग्राउंड, तो उसी को जो है मैं सिंपली यहाँ पर इम्पोर्ट करता हूँ, जो कि सबसे नीचे मेरे पास पड़ी हुई है, तो मैं यहाँ से देख लेता हूँ कौन सी है वो वाली। ये जो है हमारे सामने एक जो है कपड़े की सी जो है एक बैकग्राउंड है, इसको मैंने सिंपली अपने डिज़ाइन में पावर क्लिप किया, और यहाँ पे हमें पावर क्लिप कर लेने के बाद जो है मैंने इसको यहाँ से बड़ा कर दिया, और इसको जो है मैं इसको कन्वर्ट इनटू 4 कलर्स में कर लेता हूँ। यहाँ से मैंने इसे कन्वर्ट टू बिटमैप करके CMYK के में मैंने इसको 4 कलर्स में किया। उसके बाद हमें करना क्या है, इसकी कलर की हमें प्रॉपर्टीज़ में जाना है। प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद ब्लैक कलर को मैं जो है थोड़ा सा डार्क कर देता हूँ। इसका हम जो है प्रीव्यू चेक कर लेते हैं, ये जो है यहाँ तक हमारे सामने ओके हो गया। सो फाइनली फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत से स्टाइल में जो है हम लोगों ने यहाँ पर इसका कैलेंडर का जो है बैकग्राउंड ड्रॉ कर लिया है। उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर करना क्या है, इनको जो है ये जो सारे मंथ्स मैंने पहले के लिख के रखे हुए हैं, इनको ऐड करने के लिए हम लोगों ने यहाँ पर अब क्या करना है,
सिंपली जो है मैंने इसको यहाँ से थोड़ा सा नीचे किया और यहाँ तक मैंने इसको करके छोड़ दिया। अब हमें करना क्या है, इनको ये कितने हैं हमारे पास जो है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, तो हम लोगों ने जो है 12 बॉक्सेस यहाँ पर ड्रॉ कर देने हैं। यहाँ से मैंने इसको 12 बॉक्सेस यानी के इस तरह से, और डुप्लीकेट डुप्लीकेट, और इसको जो है मैंने 3 टाइम्स बार नीचे जो है डुप्लीकेट कर देना है। ये हमारे सामने जो है 12 के 12 जो है आ गए हैं। उसके बाद हम लोगों ने करना क्या है, इसको जो है सिंपली मैंने ऊपर किया, ऊपर की जानिब कर लेने के बाद जो है इनको छोटा बड़ा जैसे भी आप लोग करना चाहें इजीली कर सकते हैं। सो फाइनली फ्रेंड्स, उसके बाद हम लोगों ने जो है इनमें कलर्स वगैरह फिल कर देने, जैसा कि मैंने यहाँ से सब में वाइट कलर फिल कर दिया। आउटलाइन को मैंने सब यहाँ से ख़त्म कर दिया। अनग्रुप ऑल करके जो है इनको मैं थोड़ा थोड़ा सा जो है साइड पे कर देता हूँ, बिल्कुल इस तरह से। इधर से मैंने इसको नीचे कर देना है, इधर से इसको भी नीचे कर देना है, बल्कि यहाँ से मैं 2 टाइम्स बार नीचे कर देता हूँ। सो फाइनली फ्रेंड्स, हम लोगों ने जो है 12 बॉक्सेस बना लिए हैं। इसके बाद हम लोगों ने इसको सेंटर कर देना है। सेंटर कर लेने के बाद जो है, और यहाँ से मैं इसको थोड़ा सा छोटे कर देता हूँ। सो फाइनली फ्रेंड्स, यहाँ तक हम लोगों ने इसको ड्रॉ कर लिया। अब हमें यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पर आप लोगों ने लेना है एक इलिप्स टूल और एक जो है इलिप्स सर्कल ड्रॉ कर देना है, जो कि होगा मस्टर्ड शेड में। यहाँ से मैंने इसको डीप येलो कलर दे देना है और इसकी आउटलाइन को मैं यहाँ से ख़त्म कर देता हूँ। और यहाँ से आप लोगों ने जाना है फ्री हैंड टूल पे और सिंपली जो है एक लाइन ड्रॉ करनी है, और इसकी थिकनेस आप लोगों ने यहाँ से कर देनी है 2.5 पर। कॉर्नर्स को गोल कर देना है, लाइन कैप्स लगा देने हैं, बिहाइंड फिल स्केल भी मैच करके आप लोगों ने इसको कर देना है ओके। और इसकी थिकनेस को मैं यहाँ कर देता हूँ 1.5 पे, क्योंकि 1.5 जो है यहाँ पर हमारे सामने सही लगेगी। उसके बाद जो है मैंने इसमें इसको इस तरह से जो है पावर क्लिप करके सेटिंग कर देनी है इसकी। सो फाइनली फ्रेंड्स, यहाँ से हम लोगों ने सबको अनुग्रुपाल किया और इन सब की जो है मैं यहाँ से सेटिंग कर लेता हूँ। इसी को मैं डुप्लीकेट किया, डुप्लीकेट कर लेने के बाद यहाँ पर मैं सेट किया, और ऐसे ही मैंने जो है सारे जो है इनमें मैंने सेट कर दिया। सो फाइनली इसमें जो है मैंने साइड में भी सेट किया इसके, इसी को मैंने डुप्लीकेट करते जा रहा हूँ, और डुप्लीकेट करते जाने के बाद जो है हर जगह पर मैं इसको सेट करता जा रहा हूँ। इधर से मैं थोड़ा सा जो है इसको नीचे की जानिब जो है हमारे 3 पॉइंट्स रह गए हैं, वहाँ पर भी जो है मैं फटाफट इसको सेट कर लेता हूँ। सो फाइनली फ्रेंड्स, हम लोगों के सामने ये कुछ इस तरह से आ गया है। सो ओके नाज़रीन, अब हमें करना क्या है, ऑल टू ऑल जो है मंथ्स जो हम लोगों ने पहले के बना के रखे हुए हैं, उनको अब हमें जो है अपने डिज़ाइन में ऐड करना है। यहाँ से मैं इनका साइज़ को थोड़ा सा रिड्यूस कर देता हूँ, और यहाँ से जो है सबको उसी साइज़ का मैं कर लेता हूँ। सो फाइनली फ्रेंड्स, सबको मैंने यहाँ से फ्रंट ऑफ पेज किया, और फ्रंट ऑफ पेज कर लेने के बाद जनवरी के बाद फरवरी, और यहाँ से हम लोग फरवरी के बाद मार्च, और मार्च के बाद अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर एंड नवंबर को जो है हम लोग सेट करते चले जाएंगे। सो ओके नाज़रीन, अब जो है यहाँ पे मैं मार्च लगाता हूँ फरवरी के बाद, और फिर अप्रैल, फिर मई, फिर यहाँ से जून, इसी तरह से जुलाई, अगस्त, सितंबर, और उसके बाद अक्टूबर, नवंबर, और फिर दिसंबर। तो यहाँ पर जो है हम लोगों ने सिंपली सा जो है एक 2018 का कैलेंडर ड्रॉ कर लिया है। तो अब हमें यहाँ पे करना क्या है, सिंपली हम लोगों ने इसको यहाँ से सिलेक्ट किया 2018 के वर्ड को, और इसको मैंने यहाँ थोड़ा सा ऊपर कर देना है यहाँ तक। सो ओके नाज़रीन, उसके बाद जो है नीचे मैं अपने चैनल का नेम उर्दू में टाइप कर रहा हूँ,
इस तरह से मैंने इसको टाइप कर दिया वाइट करके, जो है मैंने इसको यहाँ से ब्लैक की आउटलाइन दे दी, और इसकी थिकनेस मैं यहाँ से कर देता हूँ 2.5 पर। कॉर्नर्स को गोल लाइन कैप्स बिहाइंड फिल स्केल विद इमेज करके मैं इसको कर देता हूँ ओके। सो फाइनली फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि हम लोगों ने बहुत ही प्यारे से खूबसूरत से स्टाइल में जो है एक कैलेंडर ड्रॉ कर लिया है। ऊपर की जानब हम लोग जो है होर्डिंग भी लगा देते हैं थोड़ी सी, जो कि कील वगैरह पे टांगने के लिए हमारे जो कैलेंडर्स अक्सर आप लोगों ने देखे होंगे। और यहाँ से मैंने इसको कर दिया वेल्ट, और वेल्ट कर लेने के बाद जो है सिंपली मैंने इसको यहाँ से सिलेक्ट किया, और सिलेक्ट कर लेने के बाद इसको मैंने सेंटर किया, और सेंटर में कर लेने के बाद जो है इसको मैं यहाँ से थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, और इसको मैंने इसके बिल्कुल सेंटर में किया। सेंटर में कर लेने के बाद हम लोगों ने इसमें वाइट कलर फिल कर देना है। सो फाइनली फ्रेंड, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि हम लोग जो है इसके अब इसके साइज़ वगैरह को अब आप लोग जो है कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना भी साइज़ आप लोग ड्रॉ करना चाहें कर सकते हैं। उसके हिसाब से जो है आप लोग अपने कैलेंडर की सेटिंग वगैरह कर सकते हैं इजीली। तो यहाँ से जो है मैं दोनों को यहाँ सेलेक्ट किया, और सेलेक्ट कर लेने के बाद इनको यहाँ से मैंने ट्रिम कर देना है। उसके बाद जो है बिल्कुल तो ओके नाज़रीन, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत ही प्यारे से खूबसूरत से स्टाइल में जो है हम लोगों ने 2018 का जो है कैलेंडर ड्रॉ कर लिया है। तो नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को मेरी आज की वीडियो पसंद आई हो तो नीचे लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा, और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे यूट्यूब चैनल अनस कंप्यूटर एंड ग्राफिक्स को सब्सक्राइब नहीं किया तो बिना वक्त गवाए हमारे यूट्यूब चैनल अनस कंप्यूटर एंड ग्राफिक्स को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ डेली बेस पर आप लोगों के लिए लेकर हाजिर होता रहता हूँ। ओके नाज़रीन, आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही, इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान जिंदाबाद।